नहीं यार, ये टांग टूट जाएगी। आओ चलो देखना चल रहे हैं। आकाश आकाश चला भाई 3 अकाउंट बने, एक अनुज लाइव व्लॉग्स, एक कपिल लाइव व्लॉग्स, एक तोमर लाइव व्लॉग्स। देखते हैं 6 महीने के बाद किसके कितने फॉलोअर होते हैं। अरे प्रियांशु डेयरी मिल जाएगी। अच्छा ऑफिस में नहीं जा रहा कल को? अच्छा वहाँ से मिल जा। आके सो जाइए। तो तू भी नहीं सोने का साले। पढ़ाई स्टार्ट जब ही होगी जब वो डेयरी आ जाएगी। यू की है यू बलियान दाब के क्या है यू? मगर यू क्या पैसा नया नया। आ गए भाई पार्क में। सेक्टर 18 गुड़गांव। यह तो सुविधा है हमारे यहाँ से। ये सुविधा चल रही है भाई। तो बात सही कह रहा भाई, बिल्कुल राइट बात कह रही है। तो फिर मेंटेन रहे काम सारा। कंटेंट बना दे, ये भी कंटेंट बना दे। पार्क का भी यार सही है, रोटी खा के अपना टहल ले यहाँ पे। और क्या पहले जाना उस ग्राउंड में ही है। फिर डिसाइड करना जाना कहाँ है पूरे पार्क में। एक बार वहाँ खड़ा होना जाके। भाई ये अलग चल रहा है। इसका तो बता रहे क्या यूट्यूब इंडस्ट्री में एंट्री करना चाह रहा है। प्रियांशु तोमर फ्रॉम कहाँ का है? बिजनौर। भाई 3 अकाउंट बने, एक अनुज लाइव व्लॉग्स, एक कपिल लाइव व्लॉग्स, एक तोमर लाइव व्लॉग्स। देखते हैं 6 महीने के बाद किसके कितने फॉलोअर होते हैं। शुरुआत तो हो गई। 6 महीने का चैलेंज है। 6 महीने में देखते हैं तीनों में से किसके कितने फॉलोअर होते हैं। भाई हम आए हैं पार्क में। भाई ने कपड़े पहन रखे है, भाई ने पहन रखे कपड़े। ये भाई के कपड़े देखो, भाई देखो खाल से मैच करके कपड़े पहनता है। नीचे से ऊपर तक जेड ब्लैक, सब ब्लैक। देखिए पैर के ठीक आवे तेरे को। किसका है ये ऊपर? ठीक ही लग रहा हूँ तो। अरे तो जर्किन है पूरी। ना पैर के दिखाइए एक बार इसका। तेरा तो ठीक होगा फिट बिल्कुल। टांग जैसा कदी यहीं भाग रहा हो भी। यो आ रहा लौंडा सेक्सी। मगा लाड ले कच्ची काट ले। सब तो डायलॉग नहीं होने का वो चलेगा नहीं। तो तुम इस तक नहीं गए तक ना मिल गया कंटेंट। लाडला चाचा क्या कर रहे? चाचा जी बढ़िया सब घर परिवार सब। अब दो दिन का रास्ता में तो आप लोग तो ऐसा मजा काट रहे हो साहब। हम लोग ऐसा जिंदगी मना के सब पीछे बजा के मजा। अरे कैसी बात कर दी। आगे हम आपके लिए तो आए हैं। बताओ क्या समस्या चल रही जीवन में? आप लोग के समस्या बढ़िया साहब। हम लोग तो खट रहे हैं, पौवा पी रहे हैं, सब यहीं बुला रहे हैं। तो यही तो जीवन है, पौवा पियो और पड़ जाओ। इससे बेस्ट जीवन ही नहीं है। आप लोग का फर्स्ट जीवन है साहब, बताओ। अरे हम ज्यादा परेशान है। सबसे बढ़िया पौवा पियो और पड़ जाओ। पेशाब करने लग रहा। लोअर खोलो कड़ा। अकेडमी है, अकेडमी ना है साले, गौशाला गाय बंधी रहे हैं इधर। फुटबॉल का अकेडमी है यहाँ। अब ये गाय बंधी रहे हैं। ये तुम गलत गए यार। वहाँ से इतना गौशाला कहीं नहीं। वो अकेडमी फिर पीछे है। तो वो अकेडमी पीछे होगी, इधर गाय बंधी रहे हैं। आकाश रिपोर्ट का दिखा एक बार। चल चोट कहीं में लग जाएगी इसमें। बस मादी नहीं है भाई शायद। अरे आगे और भी है अभी तो। एक लाइट हो रहा है अभी तो आगे। ये पार खत्म ना होने का भाई देख। दीपू भी दिख रहा। आकाश ना दिख। पार्थ भी दिख रहा आगे।
ये काले लत्ते पे था ने यो देखियो यो वाली दे सिटअप में तो यही पोजीशन थोड़ी रहे सिटअप में। भाई ये कौन सा सिटअप? ये सिटअप थोड़ा है। भाई निकालिए। हां उसमें कुत्ता के लेना आया वो है कुत्ता रोना से कुत्ता है तो क्या हुआ? कौन सकती है भाई कुत्ता जो रोता है जब कुत्ता रोता है ना कुत्ता बिल्ली रोता है कौन सकती है इसका मैं तो करा आत्मा ना बुला ली हां भाई आओ चलो देखना चल रहे हैं। आकाश आकाश चला जब आत्मा तो मारते हैं कुत्तों को पहले पता लग जाता है भगवान मर्जी है यार। अच्छा आदमी मैं सही कह रहा है तो ऐसे ही एजिटेट। तो बात क्या है यार ये कुत्ता भौंक क्यों रहा है ऐसे यहाँ पे अरे भाई चलो। पार्क खत्म नहीं हुआ, पार्क खत्म करने की बात हुई थी। अरे नहीं कल को करेंगे अरे यो आ गया सामने बाउंड्री तो। तो चलो एक बार पार्क खत्म करते हैं